الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزیز بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انشاءاللہ تعالی آج کے اس سیشن میں سیرت کے ہم قرآن کی 16 جو ہے اس کا آغاز کرنے جا رہے ہیں ایک بریف جو ہے دوبارہ سے ہم اس کو ریوائز کر لیں گے تھرڈ کوادرنٹ کو اس تھرڈ کوادرنٹ میں جو ہے فرسٹ سیکنڈ تھرڈ جو ہمارا کوادرنٹ ہے اس کو ہم نے نام دیا ہوا ہے ارلی مدینہ کا اور ارلی مدینہ میں جو ہے دیر آر 6 ایئرز وچ فالز انڈر ارلی مدینہ پیریڈ اینڈ اٹ سٹارٹ بگنز وتھ ایئر 13 ایک نیمونک ہے جس کے ذریعے سے ہم اس کی تفصیل کو یاد رکھتے ہیں وہ نیمونک ہے ہجرا کوئی آنسر کرنا چاہے گا واٹ از اے نیمونک فار دس انٹائر کوادرنٹ میں کیسے اس کی تفصیل کو یاد رکھا ہوا ہے آپ میں سے کوئی آنسر کرنا چاہے گا بتاؤ ہاں بتائیے ہجرا ریزلٹڈ اپون بیٹل حدیبیہ ریزلٹڈ ان بیٹل اپون بیٹل ٹل اب ہم کو ایچ ہجرا ہم نے آلریڈی 13 پہ جو ہے لکھا ہوا ہے ہجرا آر جو ہے وہ ایئر 14 از دا ایئر آف ریڈز The first battle, B is year 15 and that is Badr 1, the actual battle. Then this U is 16, that stands for Uhud, the battle of Uhud. The second B is in the year 17 and stands for Badr 2. The T is for the year 18, which is the battle of Trench, Jange Khandak. یا غزوہ احزاب اور 19th یہ فورتھ کوادرنٹ میں آتا ہے یہاں تو ہم نے آلریڈی حدیبیہ یاد کر ہی لیا ہے ہم نے چاروں یہاں پہ ایچ لکھ کر جو ہے اس کی تفصیل کو یاد کیا تھا پہلا زیرو پہ ہرا تھا یہاں پہ حمزہ اینڈ عمر کنورژن آف حمزہ اینڈ عمر یہاں ہجرا یہاں حدیبیہ تو اس کے بعد جو ایک اور تفصیل ہمیں ذہن میں رکھنی ہے وہ یہ کہ ہر ایکچوئل بیٹل کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم had to confront a Jewish tribe. So Badr 1 کے بعد we had we remember it like Q, Uhud کے بعد N اور Trench کے بعد Q. The first Q, A comes before U. تو قینوکا جو ہے وہ پہلے ہیں سب سے پہلے قینوکا کے ساتھ یہ تفصیل ہم نے دیکھی بدر کے بعد اس کے بعد ندیر اور آخر میں ہے قریظہ تو یہ پورا کوادرنٹ ہے الحمدللہ ہماری ایئر ہجرا جو ہے ایئر قرآن کے 13 کمپلیٹ ہو چکا ہے قرآن کے 14 ریڈز کی تفصیل ہم نے دیکھی ہے قرآن کے 15 جو بدر 1 ہے اس کی تفصیلات دیکھی اس کے بعد کا زمانہ دیکھا کہ اس پورے ایک سال میں کتنی ساری چیزیں جو ہیں وہ ہوئی ہیں لاسٹ بھی ہم نے دیکھا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ فاطمہ زہرہ رضی اللہ عنہ کا جو ہے نکاح ہوا اب جو ہے اس کے آگے کی تفصیل ہے جو آج ہم انشاءاللہ
शुरू करने जा रहे हैं और ये कुरान के 16 विच इज द ईयर फॉर द बैटल ऑफ ओहद. अब कुछ मैप्स हैं जो आपके सामने शेयर करना है. तो वो जो पहला मैप है, अगर आप उसे शेयर कर सकें, यू नो, और ये शेयर ये मैप है कि कौन कौन से अलग अलग कैंपेन्स थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं ने किस तरह से जिंदगी कुरैश के लिए जो है मुश्किल से मुश्किल कर दी थी. तो ऐसे नहीं था कि सिर्फ और सिर्फ जो है बदर में जो जंग पेश आई, ये वाला नहीं था. द कंट्रोल ऑफ द समर कैरवन्स जो मैंने दिया होगा, यू नो, हाँ ये वाला, ये हाँ ये नहीं, इसके इसके पहले ये, हाँ प्लीज कीप दिस. अब ये जो है ना अब देखिए, ये है हमारा मैप, ठीक. दिस इज हाउ वी ड्रॉ अ रफ स्केच ऑफ द पेनिनसुला ऑफ अरेबिया. इसमें ये हमारा मक्का है, ठीक, और हमारा यथ्रिब जो है वो यहाँ पर है. ये हम आई मेक इट ग्रीन, ये हमारा यथ्रिब. आप इसको बड़ा कर रहे हैं, इसको नहीं, आप बड़ा मत कर रहे हैं. हाँ, लेट इट बी लाइक दिस. और ये जो है हमारा यथ्रिब है, ठीक है, हमारा मदीना है. मक्का को मैंने ब्लैक बनाया, यथ्रिब को ग्रीन बनाया. अब देखिए, नबी अकरम ये जो आपको ये ईस्टर्न वे में जो डॉट्स दिख रहे हैं ना, दीज आर रूट्स फॉर द ईस्टर्न, यानी जो कोस्ट से लग के जो रास्ता जाता है, ये रेड सी है ना, ये रेड सी है, तो पूरा पानी है और ये लैंड है, ये पूरा कोस्टल एरिया है, हम तिहामा के नाम से जानते हैं. तो ये ईस्टर्न जो रूट है, ये कहाँ जाने के लिए है, ये सीरिया पहुंचने के लिए है. और हम सब जानते हैं कि सीरिया क्यों जाया जाता था, शाम की तरफ तिजारत होती थी. तो ये सीरिया जो है हमारे नॉर्थ में है, मक्का और मदीना दोनों से नॉर्थ में है, और यहाँ पर जो है यमन है हमारा. तो यहाँ पर विंटर्स में आते थे, सर्दियों में जो यहाँ पर आते थे. अब समर जो है वो आ चुका है, और उनका ये जो पूरा इलाका है ना, इसको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिटरली ब्लॉक कर दिया कुरैश के लिए. देखिए यहाँ पर लिखा है मुजैना एंड जुहैना, मुजैना और जुहैना की ट्राइब्स हैं. ये कोस्टल एरिया मोर और लेस इनके कंट्रोल में है, ये बड़ी ट्राइब्स हैं. तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके साथ अलायंसेस जो हैं वो बांध लिए हैं. अब इनके साथ मुसलमानों का अलायंस होने पर मक्का वालों के लिए रूट जो है तकरीबन खत्म हो गया. अब जब ये रूट खत्म हो गया, तो फिर मक्का वाले एक्शन में आए. उन्होंने क्या किया, उन्हें लगा कि बहुत जरूरी है कि अब ये वाला ये हिस्से का रास्ता तो बंद हो गया ना, तो अब ईस्टर्न जो वे है, एग्जाम्पल इराक, ये कूफा है, देखिए इराक है यहाँ पे, और ये सीरिया है आपका, और ये इराक है. तो नॉर्थ में करना ही है ना इन्हें, अगर ये रास्ते से नहीं जाना मिला, तो ये रास्ते से जाके फिर हो सकता है सीरिया, विच विल बी अ वेरी लॉन्गर रूट. बट बहरहाल वो अपने इस ईस्टर्न जो जो रोड्स हैं उसको बचाना चाहते थे. उन्होंने ये दो गतफान, ये गतफान और एक ये हवाजीन, इनका आपने बहुत नाम सुना होगा, गतफान और हवाजीन, ये बहुत ज्यादा हॉस्टाइल थे मुसलमानों के साथ यथ्रिब के लिए. उसकी एक वजह ये थी कि मक्का वालों ने जो इनके साथ अलायंसेस कर लिए. अब देखिए हवाजीन और गतफान जो है ये बड़े ट्राइब हैं, कोई छोटे मोटे नहीं है, और एक बड़े इलाके पर जो है काबिज हैं. तो मक्का वाले चाहते थे कि अगर हमारा वेस्टर्न रूट, जो हमारा कोस्टल जो साहिली इलाके से गुजर कर जो रूट है वो अगर बंद हो गया है, तो किसी तरह से हम अपने ईस्टर्न जो रास्ता है उसको बंद ना होने दें. तो उन्होंने गतफान और हवाजीन वालों से जो है अलायंसेस बनाए. अब ये अलायंसेस की वजह से ये हवाजीन और गतफान वाले जो है अक्सर रेड किया करते थे यथ्रिब पर. देखिए यथ्रिब बहुत छोटा सी आपको दिखाई दे रहा होगा, ग्रीन कलर का, तो ये आते थे ना और यहाँ पर अटैक करते थे मदीना को. अक्सर जो है आउटस्कर्ट्स पे आ जाते, और जो है और जो खेत हो रहा है, जो बाग में लगा हुआ है, यू नो, उसको बर्बाद करके चले. नहीं, इस किस्म की शरारतें करना,
ताकि मुसलमानों को किसी तरह से नुकसान पहुंचे या इस किस्म की जो हरकतें ये लोग किया करते थे। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ये मुज़ैना और जुहैना के साथ तो बहुत सारे अलायंसेस मदीना वालों ने बांध लिए, लेकिन इनकी इनकी खबर लेने के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है बहुत सारे अलग अलग दस्तों को जो है वो भेजा करते थे। अब एक मरतबा ऐसा हुआ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है खुद भी जो है बजाते खुद जो कुछ सिरियात थे या सराया थे जिनको हम फिर गजवा कहते हैं, उसमें खुद बजाते खुद जो है आपसे सल्लम शरीक हुए हैं। ऐसे ही जो है एक एक बहुत ही फेमस वाक्या है और वो है ये बनु सुलेम जो है, बनु सुलेम हवाजीन का एक क्लान है। जैसे कुरैश के बहुत सारे क्लान हैं, उसी तरह से हवाजीन के भी बहुत सारे बेशुमार क्लान हैं और गतफान के भी। तो उनमें का एक क्लान है जिसका नाम है बनी सुलेम। ये बनी सुलेम वर एक्सट्रीमली हॉस्टाइल, यानी जो बदमाशों में भी सबसे बड़ा बदमाश होता है ना उस किस्म के हैं ये लोग। तो बनी सुलेम का में से एक था मुहारिब, बनी मुहारिब, बनी मुहारिब की फैमिली, बनी मुहारिब का खानवादा। तो इन लोगों की जो है काफी शरारतें बढ़ गई थी, तो इनको चेस करते हुए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बजाते खुद जो है मुसलमानों के साथ बहुत आगे तक निकल गए। अब ये लोग क्या करते थे, ये जब हमला करते या शरारतें करते तो ये सामने सामने कॉन्फ्रंटेशन नहीं करना चाहते थे, वो तो कोई नुकसान पहुंचा देना चाहते थे, वो कोई जानी या माली नुकसान करके भाग जाना चाहते थे। यानी वो जो है यानी खेलते थे जिस तरह से खेलना, इन द सेंस डिसेप्शन के जरिए से जो है मुसलमानों को जिक पहुंचाना चाहते थे। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका बहुत दूर तक पीछा किया और ऐसा हुआ कि जब ये लोग इनका पीछा करते हुए काफी आगे तक आए तो एक जगह आके जो मुसलमानों की पूरी फौज थी वो थोड़ा भीग गई, ड्रिजलिंग हुई, बारिश हुई और ये लोग भीग गए। तो अब जाहिर सी बात है भीगे हुए जिस्म के साथ और जमीन पे भी जो है थोड़ा कीचड़ हो गया हो तो मूवमेंट जो है थोड़ा मुश्किल था। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ी देर होल्ड किया कि ये कपड़े जो है वो थोड़े सुखा लिए जाए, थोड़ा हम सूख जाए। तो जो दस्ता था वो तो एक जगह जो है जमा होके अपने कपड़ों को सुखाने लगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने जो जिस्म का ऊपरी लिबास है उसे निकाल कर सूखने के लिए एक दरख्त पर लटकाया। तो आप ने थोड़ा एक आप थोड़ी एक डिस्टेंस पे चले गया सारे दस्ते से, क्योंकि आप की तबीयत में हया जो है वो बहुत ज्यादा थी। तो आप ने जो है एक थोड़े कॉर्नर पे आके आप ने अपना कपड़ा, और ऐसा हुआ कि आप की आंख लग गई। अभी सारी मूवमेंट जो है कुछ लोग चेज कर ही रहे थे ना, ऐसा तो नहीं था, उनके भी स्पाइज होते थे, उनका अपना सिस्टम होता था चीजों को चेक करने का, चीजों को मालूम करने का। तो बनु मुहारिब जो है उसका लीडर जो था वो ये देख रहा था, दुसुर उसका नाम है, दुसुर। और दुसुर जो है वो पहुंच जाता है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल करीब और तलवार तान कर खड़ा हो जाता है और आपसे सल्लम से पूछता है कि बताइए कौन है जो आपको मुझसे बचा सकता है। और बिल्कुल आयन उसी वक्त जो है जिब्राइल अमीन आपसे सल्लम और उस दुसूर के बीच में आके खड़े होता है और जिब्राइल अमीन को एक धक्का दे दे, और लिटरली उस वक्त दुसूर को जो एहसास होता है और फौरन जिब्राइल अमीन जो है वो गायब हो जाते हैं। इतनी देर में आपसे सल्लम जो है बिल्कुल खड़े होकर उस तलवार को लेते हैं जो उसके हाथ से गिर गई, और अब आपसे सल्लम फरमाते हैं कि अब बताओ तुम्हें मुझसे कौन बचा सकता है। दूसरा जवाब देता है कोई नहीं, और उसी वक्त जो है वो कलमा शहादा जो है वो पढ़ता है। और उसके बाद जब ये अपने क्लान में वापस जाता है तो ये बहुत दावत का जो है काम करता है। तो ये गतफान और हवाजीन के हवाले से अभी आगे भी बहुत सारे ऐसे वाकयात आएंगे कि इनके यहाँ जो भी दावत का काम हुआ ये बहुत अलग अंदाज से हुआ, बिकॉज ये लोग दलाइल बात कोई इल्मी दलील सुनने के कभी कायल ही नहीं थे, शायद उनका जहन ऐसा नहीं था या उनकी जो उनका जो पूरा एक मेकअप ऑफ द माइंड है या जो उनकी एक जहनी सलाहियत है या जो या कहिए कि उनकी जो जिस तरह से वो हैं उसमें इस बात की गुंजाइश नहीं थी कि वो चीज़ों पर तफक्कुर या तदब्बुर करते और दलीलों से चीजों को जो है समझ कर उसको अख्स करते या उसको कबूल करते।
तो आप देखेंगे अभी ऐसे बहुत सारे वाकया, जैसे ये एक वाकया है दस्तूर के साथ जो हुआ है, ये इस कदर हॉस्टाइल एनिमी है कि आपसे सिले में तलवार तान कर खड़ा हो गया है, लेकिन उसके सामने एक ऐसा वाकया पेश आया कि जिसने उसको हिला कर रख दिया, और आयन उसी वक्त जो है वो कलमा शहादत पे नो पढ़ता है और फिर वापस अपने क्लैन में जाकर जो इस्लाम की दावत का काम करता है। तो ऐसे बहुत सारे मिराकुलस या मौजज़ाती जॉल्स जो है इन लोगों को लगेंगे ना, वो बिर माइना और दूसरे दो वाकयात ऐसे होंगे, मैं आप आगे चल के इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे, जो हमारे लिए बहुत ही तकलीफ दे थे यू नो, कि जिस तरह से उन लोगों ने जो दाइयों मुबल्लिगीन का एक पूरा दस्ता भेजा था आप सल्लम ने उनकी ख्वाहिश पर कि आप हमारे यहाँ मुबल्लिगीन को भेजिए, हम इस्लाम को जानना चाहते हैं, हम उसको सुनेंगे और फिर जो है उसको कबूल करेंगे अगर हमें अच्छा लगेगा, लेकिन किस तरह से उन्होंने फिर जो है नुकसान पहुंचाया मुसलमानों को, फिर उसके बाद क्या हुआ, मैंने ना बहुत ही मिराकुलस और यानी एक एक दलायल और नुक्ते से समझने और समझाने वाले वाकयात या मनाजिर नहीं है। तो हम ये एक मौजज़ाती जब हम पहलू को गौर करते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात पे जब हम नजर डालते हैं तो हमें ये सारे वाकयात जो है उसमें दिखाई देते हैं। तो ये वाकयात क्या है, ये वाकयात जो है दरअसल हमारे लिए इस बात को की शहादत या जो है उसकी गवाही हमारे सामने उसको मजबूती के साथ पेश करते हैं कि जिंदगी के बहुत सारे मामलात ऐसे हैं जहां पर हमारा जो एक हमारी जो एक एक, एक दलील या हमारा जो एक नैरेटिव है वो काम नहीं करता, फिर चाहे वो, और फिर ये सिर्फ नबी अकरम सल्लम की हयात मुबारक में नहीं हो रहा है, ये हम सारे अंबिया की जिंदगियों में देखते हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी जिसे कोई नहीं एक्सप्लेन कर सकता कि कैसे मूसा अलैहिस्सलाम जो है अपनी कौम को लेकर निकल आए और उसी समंदर में जो है फिरौन गर्काब हो गया। इसी तरह से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी का वाकया कि आग जो है वो सर्द हो गई, ये सब ऐसे वाकयात हैं जो बिल्कुल मौजज़ाती जिन्हें हम यू नो ज़ाहरी तौर पर कह सकते हैं, और ये बहुत बड़ा एलिमेंट होते हैं जिसके जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने अंबिया अपने रसूल की जो है वो हिमायत और नुसरत जो है वो फरमाया करता है। और ये मौजज़ात क्यों रोनुमा होते हैं, देखिए मौजज़ात तो ये भी हो सकता था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से जो है एयरलिफ्ट करवा के मदीना पहुंचा दिया जाता, ना कोई जान का खतरा होता, ना अबू बकर सिद्दीक और आप सल्लम को गार सूर में पनाह लेनी पड़ती, ये सारे खतरात जो है वो पेश ही नहीं आते ना, अब बिल्कुल एक मौजज़ाती तौर पर जिस तरह से जो रब अल्लाह के रसूल सल्लम को मेराज पे बुला सकता है क्या वो उन्हें एयरलिफ्ट करवा के मदीना नहीं पहुंचवा सकता था, लेकिन हम देखते हैं कि कितना पुरखतर सफर था वो हिजरत का। तो उससे हमें ये बात पता चलती है कि अल्लाह ताला की मदद अल्लाह ताला के मौजज़ात जो हैं वो भी उसी वक्त रोनुमा होते हैं जब हमने अपने करने का काम किया, हम हाथ बांध कर बैठे रहे और कहें कि नहीं अल्लाह तू मौजज़ाती तौर पर हमें जो है बचा ले, तो हमें अंबिया के उसवे से जो है यही पता चलता है कि हरकत एक्शन विथ राइट इंटेंशन जो है वो हमारी जानिब से होते रहना चाहिए, और यही एग्जैक्ट करेक्ट मामला हमारी अपनी जिंदगियों का है कि हमारी जिंदगियों के कुछ गोशे ऐसे हैं जो जिसे हमें हमें लगता है जो हमें बहुत अनसैटिस्फाइंग लगते हैं, जो हमें लगता है कि जो हमें मखमूम कर देते हैं, जो हमें गमजदा कर देते हैं, जो हमें दुखी कर देते हैं। अब अगर उन्हें हम लिस्ट आउट करना चाहें तो एक बहुत इफेक्टिव मेथडोलॉजी है जो बहुत ज्यादा लाइक यू नो एकदम जहन को थका देने वाली है, बट नॉनetheless एक बहुत इफेक्टिव मेथडोलॉजी है। दैट मेथडोलॉजी इज Ask 7 to 5 why. Now what do I mean by whys? Why yani क्यों? तो मैं ये सीरत का लेक्चर अटेंड करना चाहती हूँ तो क्यों करना चाहती हूँ, पहला सवाल। मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में सीखना चाहती हूँ। दूसरा क्यों? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में क्यों सीखना चाहती हूँ? ताकि मुझे जो है कुरान करीम और जो
जो दूसरी सारी अहकामात हैं वो थोड़े वाजे और बेहतर तौर पर समझ आए। एक्चुअली मुझे आंसर देने से बेहतर है मुझे आप लोगों से पूछना चाहिए। तो जिंदगी के किसी भी मामले में कि मैं अपने बच्चों के साथ अगर इस तरह से डील करती हूँ फला तरीके से तो क्यों करती हूँ, अगर मैंने ये हरकत की तो मैंने क्यों की, तो ये क्यों पूछना बहुत जरूरी है। और एक बार नहीं, उस क्यों के ऊपर क्यों, उस क्यों के ऊपर क्यों, फिर तो दो हफ्ते हाँ हटा दें तो बेहतर है। तो फाइव वाइज जो है वो सेवन वाई या फाइव वाई जो है जब हम पूछेंगे अपने आप से तो ये होगा कि हम जो है उस चीज की या वो उस इश्यू की जो है जड़ तक पहुंचेंगे और फिर जो है हमें हमें रियलाइजेशन होगा कि व्हाट इज द रियल ड्राइव, व्हाट इज द रियल इंटेंट, या वो क्या रीजन है जो जो मुझे महरूम करता है, जो मुझे गमजदा करता है, जो मुझे जो है बाज़ोकात मेरे अंदर बहुत ज्यादा एंजाइटी और स्ट्रेस पैदा करता है। और फिर जो है मैं उसको एक बेहतर तौर पर जो है उसके सल्यूशन को जिसे मैं कहूंगी कि अराइव करने पर क्योंकि हमारे बहुत सारे इश्यूज जहनी होते हैं या जज्बाती होते हैं, तो हम अपने जज्बात पर अपने जहन पर काम करना भी हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। हमें पता नहीं चल रहा होता हम बच्चों के साथ जो हमें चिड़चिड़ाहट हो रही है, अब उस चिड़चिड़ाहट की वजह वो हमारे बच्चे की वो हरकत नहीं है, हो सकता है उसने पहले भी ऐसा किया हो लेकिन उस वक्त हमने कोई रिएक्शन नहीं लिया, लेकिन आज जब उसने ऐसा किया तो हम बहुत जो है बहुत ज्यादा हमें शदीद गुस्सा आया और हमने बहुत जो है गुस्सा भरा इजहार किया। लेकिन अगर और फिर बाद में हम खुद भी हमें बुरा लगा कि हमने क्यों बच्चे को इस तरह से किया या क्यों हम उसके साथ इस तरह से पेश आए, तो हो सकता है हम अपने आपको जस्टिफिकेशन दें क्योंकि उसने उस वक्त जो है ऐसी हरकत की थी। लेकिन अगर उसकी और डिटेल एनालिसिस में हम जाएं कि मैंने ऐसा क्यों किया, फिर उसकी क्यों, फिर उस वाई का वाई, वाई का वाई, ऐसे जब पांच बार आप वाई पूछेंगे तो आप अपने रियल इंटेंशंस और आप अपने रियल मोटिव जो है उसकी आपको जो है वो अंदाजा होगा। ये एक्सरसाइज मुझे बहुत दिक्कत तलब लगती है इसलिए कि ये बहुत अंदर से अपने आप को खंगालने की एक्सरसाइज है, इसमें बहुत अपने आप पर जोर देना पड़ता है। द वेरी फैक्ट यू नो बिकॉज देखिए एक चीज है जिसे आप महसूस कर रही हैं लेकिन उसको आप एक्सप्रेस नहीं कर सकती हैं, तो ये एक्सरसाइज आपको मजबूर करती है कि जो आपके एहसासात हैं, जो आपकी फीलिंग्स हैं, उसको आप इजहार का जबान दें, इजहार नॉट इन फ्रंट ऑफ अदर्स, for your own self, how would you express it in writing, आप उसे किस तरह से उसको इजहार करेंगे। तो इदराक और इजहार ये दो पहलू हैं राइट हमारे एहसास हमारी जिंदगी में हर जगह, तो एक चीज जो है वो मुझे समझ आ रही है, वो एक चीज को मैं फील कर रही हूँ लेकिन मैं उसको एक्सप्रेस नहीं कर पा रही हूँ, और फिर वो जब मैं उसे एक्सप्रेस नहीं कर पा रही हूँ तो वो मेरे लिए दूसरा एक एंजाइटी का सबब बन रहा है। बहुत सारे हमारी जहनी और हमारे इमोशनल प्रॉब्लम्स जो है वो इस मेथोडोलॉजी से जो है वो काफी इफेक्टिवली इंशाल्लाह सॉल्व हो सकते हैं जब हम ये पांच से सात बार ये वाइज जो है वो पूछें कि अगर मैं ये कर रही हूँ तो क्यों कर रही हूँ, अगर मैं ये कर रही हूँ तो ये क्यों कर रही हूँ। तो देखिए इसका एक और बहुत बड़ा बेनिफिट है, बेनिफिट ये है कि बहुत सारी चीजें जो है हम देखते हैं यू नो किसी को कि कोई ऐसा कर रहा है और हमें बहुत अच्छा लगता है और हमें लगता है चलिए मैं भी करती हूँ। फॉर एग्जाम्पल हम जो है कुरान की क्लास में बैठे हैं और हम देखते हैं यू नो कि किसी को बहुत अच्छा अरबी पे उबूर हासिल है, उसको ग्रामर अच्छा आता है, उसको अरबी वोकैबुलरी अच्छी आती है और वो बहुत अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह से वो कुरान को समझ रही है, इंटरेक्ट कर रही है, कुरान को एक्सप्लेन कर रही है, हमें बहुत अच्छा लगता है, तो हमें लगता है कि चलो मैं भी जो है अरबिक सीखूंगी, मैं भी अरबी जबान का इल्म हासिल करूंगी। लेकिन होता यह है कि फिर हम किसी को देखकर जब इंस्पायर होते हैं तो वो एक लेवल का इंस्पिरेशन होता है, यू नो आई मीन इंस्पिरेशन के भी अलग अलग लेवल्स हैं, तो वो एक लेवल का इंस्पिरेशन तो हो जाता है लेकिन ये इंस्पिरेशन बहुत ज्यादा लॉन्ग लास्टिंग नहीं रहेगा। मैं किसी को देखकर जब इंस्पायर हुई हूँ और वो काम करने लगूंगी तो मैं कुछ दिन तो करूंगी, यू नो दो दिन, चार दिन, एक महीना,
लेकिन अगर कोई मुश्किल आ जाएगी, कोई प्रॉब्लम या कोई तकलीफ आ जाएगी, तो मेरी अकल जो है वो मुझे ये जस्टिफिकेशन देगी कि अरे भाई तुम्हारे हालात अलग हैं, उसके हालात अलग थे, तो चलो अब तुम इसको छोड़ के ना ये काम कर लो। और फिर हमारी जिंदगियों में एक एक कॉन्स्टेंसी या एक मुस्तकिल मिजाजी जो है वो नहीं रहती है। नहीं, हम एक काम शुरू करते हैं, फिर उसको कंप्लीट नहीं करते, दूसरे पे चले जाते हैं, फिर दूसरा। बिकॉज ये जो सारा मोटिवेशन, ये सारा इंस्पिरेशन जो हमको मिल रहा है, वो कहाँ से मिल रहा है? एक बहुत सुपरफिशियल लेवल पे जो है हम इंस्पायर्ड हो रहे हैं, या हम स्टोक हो रहे हैं, और फिर हम इस काम को करने लगते हैं। लेकिन जब इस काम को करने से पहले, किसी भी अपनी जिंदगी में प्रोजेक्ट को, काम को स्टार्ट करने से पहले, अगर हम ये एक्सरसाइज करें जिसमें हम अपने आप से 5 व्हाइज जो है वो पूछें कि मैं ये क्यों करना चाहती हूँ, मैं अरबी सीखना चाहती हूँ तो क्यों सीखना चाहती हूँ, फिर मैं कहूंगी कि नहीं मुझे कुरान जो है समझना है, तो कुरान मुझे क्यों समझना है, फिर वो जो आंसर आएगा उस पर भी क्यों। तो जब मैं इतना डिटेल एनालिसिस अपनी जिंदगी का करूंगी, और फिर मैं जिस कंक्लूजन पर आऊंगी ना, तो वो कंक्लूजन जो है दरअसल अगर सही रुख पर होगा, अगर वो मुझे इस कंक्लूजन पर लाएगा कि फाइनली फॉर मी टू बिकम एन अब्द अल्लाह सुबहान व तआला, अ स्लेव ऑफ अल्लाह सुबहान व तआला, मैं ये रास्ता अपनाना चाहती हूँ। देखिए, अब्द बनने के बहुत सारे अलग अलग यू नो एक्सप्रेशन हो सकते हैं, कि कोई जो है अल्लाह ताला का अब्द इल्म के रास्ते से बनना चाहता है, कोई अल्लाह ताला का अब्द जो है कोई सोशल खिदमत खल्क के जरिए से जो है करके बनना चाहता है। इसी हम हर में से हर एक अल्लाह का अब्द, अल्लाह का एक खिदमतगार, और अल्लाह ताला का एक गुलाम और एक कनीज बनकर जो है वो रहना चाहता है। और अल्लाह ताला ने हमें जो अलग अलग सलाहियतें दी हैं, या अलग अलग हमारे अंदर जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने स्ट्रेंथ्स और पोटेंशियल्स दिए हैं, और हमें जो लाइकिंग्स दी हैं, उसको बरोएकार लाकर जो है हम अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करना चाहते हैं। तो जब हम अपने रियल इंटेंट पर और उस मकसद को सोचेंगे, तो और उसके बाद जब हम किसी चीज का इरादा करेंगे, तो वो बहुत एक मुसम्मम इरादा होगा। तो वो लोग हम देखते हैं ना, बाज लोगों के जान इतने पुख्ता होते हैं, कुछ लोग इतना मुसम्मम इरादा रखते हैं, और उन्हीं के मुकाबले में कुछ लोग जो है, फॉर एग्जाम्पल मैं डाइट कर रही हूँ, हाँ मैंने एक हफ्ता जो बहुत अच्छे से डाइट की, और मैंने सारे जो है रूल्स कंप्लीट किए, मैंने एक्सरसाइज भी की, मैंने फूड को भी जो है बहुत अच्छे से मॉनिटर किया, जो सारी मेरी डाइटिशियन ने मुझे हिदायतें दी उसको पूरा किया। लेकिन दूसरे हफ्ते ऐसा हुआ कि कोई घर में दावत है या कहीं और गए, और मैंने सारा उसका जो है उसको ऊपर नीचे कर दिया, या वो जो एक्सरसाइज का एक रेजिमेन, या जो एक पूरा मैंने जाप्ता अपने लिए मुकर्रर किया था, मैंने उसमें जो है मैंने चीट कर दी। तो ये क्यों हमारे इरादे इतने फिजल्ड आउट क्यों हो जाते हैं किसी भी चीज के लिए? सिर्फ कुरान पढ़ने और हदीस पढ़ने और सीरत के लेक्चर में आने के लिए ही मैं कह रही हूँ। तो ये एक बहुत इफेक्टिव एक्सरसाइज है जो हमें करनी चाहिए। इट टेक्स लॉट ऑफ टाइम एंड एफर्ट, बट इट्स वर्थ अ ट्राई। और जब हम जंगे ओहद कुरान के 16 पढ़ रहे हैं, और जब हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका को पढ़ते हैं, तो ये जो एक मौजज़ाती तौर पर हम देखते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ऐसे बहुत सारे मौजज़ात जो हैं वो पेश आ रहे हैं, लेकिन वो मौजज़ात से के तौर पर भी अल्लाह ताला की मदद उसी वक्त शामिल हाल होती है जब हमने जो है अपना सब कुछ लगा दिया हो। इन द सेंस हम किनारों पे खड़े रहकर अल्लाह ताला से जो है ये तवक्कात नहीं रख सकते कि पहले आप हमें जो है उससे बचाव की पूरी गारंटी दें, फिर ही जो है हम जाएंगे। तो अपना एफर्ट, अपनी कोशिशें जो है हमें करनी होंगी, तब कहीं जाकर जो है अल्लाह ताला की मदद शामिल हाल होती है। अब इसी साल जो है, ऑल्दो हमने काब बिन अशरफ के जो वाकयात हैं, या उसके सिलसिले में जो भी चीजें हैं वो हमने देखी। हाँ, काब बिन अशरफ के ताल्लुक से भी एक और बात जो एक वजाहत रह गई थी, जो एक बहुत लंबे अरसे तक मेरे जहन में भी थी, वो ये बताती चलूं कि बहुत सारे कैन यू जस्ट रिमूव दिस मैप, बस वहां कि हमने अपने जहनों में, या हमने हमेशा सीखा है कि कुछ चीजें जो है वो बिल्कुल अटल है। नहीं, व्हाइट बोर्ड, अब कुछ भी मत रखिए, नाउ आई वांट द व्हाइट बोर्ड, बस वहां। तो हमने अपने जहनों में जो है, या जैसे फॉर एग्जाम्पल जो है,
हम सब जानते हैं कि सच बोलना, ये आप मत शेयर करें तबसुम आपका, आई जस्ट अब आप ऑफ कर दिए, राइट, आई जस्ट डू इट, जज़ाकअल्लाह। तो एक जैसे फॉर एग्जांपल हम सब जानते हैं कि सच बोलना, ऑल राइट, ये एक अटल हकीकत है, राइट, वी हैव टू बी ट्रूथफुल, है ना। सिद्ध जो है एक बहुत इम्पोर्टेंट क्वालिटी है, रिक्वायरमेंट है दीन की, यू नो, और जो झूठा है, जो बेईमान है, जो खाइन है, उसकी कोई स्टैंडिंग नहीं है हमारे दीन में, हर हाल में सच बोलना है ना। लेकिन इस रूल या इस लॉ का भी जो है एक एक्सेप्शन है। कैसे एक्सेप्शन? मैं आपको एक बहुत छोटी सी मिसाल देती हूँ। क्या आप फिलिस्तीन में खड़े हैं, आप यरूशलेम में खड़े हैं जहाँ पे फिलिस्तीनियों का इलाका है, और आपके घर में जो एक फिलिस्तीनी आके छुप गया है, इजरायली फौज के कुछ लोग आते हैं और आपसे पूछते हैं कि वो आया है आपके घर, उस वक्त आप कहेंगे कि नहीं नहीं सच बोलना है, और सच बोलना तो हमारे दीन में हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है, और आप सच अगर बोलेंगे तो आपका सच जो है उस वक्त इतना ही, अरे बहुत बड़े बड़े कबीरा गुनाहों से ज्यादा जो है वो कबीरा गुनाह बन जाए, है कि नहीं। सो गर्ल्स, ये कि यही वजह है कि हमारे दीन में जो है इतनी सारी जो है एक्सेप्शंस दी गई हैं। यही वजह है कि बताया, अगर भाई किसी के दरमियान जो है तुम्हें सुलह करवानी, राइट, अगर किसी के दरमियान तुम्हें अमन कायम करना, और अगर तुम्हें जो है झूठ बोलना पड़े तो दैट्स परमिसिबल, राइट। तो एज अ रूल जो है वो सिद्ध, हम आपसे सल्लम की सीरत में देख रहे हैं, आपसे सल्लम की सीरत में, और आपसे सल्लम बार बार इस बात की जो है वो, और खुद कुरान करीम जो है सच्चों की सच्चाई पर। सो हाउ डू आई डिसाइड, यू नो, कि ये एक रूल है और ये रूल हर हाल में कायम रहेगा, इसका एक्सेप्शन जो है वो मैं कब डिसाइड कर पाऊंगी कि इस रूल में अभी एक्सेप्शन को बरोए काल लाया जा सकता है। फॉर दैट आई विल रिक्वायर हिक्मत, कि वो हिक्मत है विच विल हेल्प मी अंडरस्टैंड दैट दिस रूल के एक्सेप्शन को अभी जो है वो को अप्लाई करना दीन की रिक्वायरमेंट है। लाइक इट्स नॉट जस्ट इट्स जायज, that is the end requirement, you know, of the deen at that very point. So, ye understanding jo hai, wo kaise paida hoti hai, that would be called as. Otherwise, dekhiye, main books padh ke jaan sakti hu na, ke do's kya hai, don'ts kya hai, hai na? Main 5 saal agar kanun ka ilm haasil karun, islami kanun ka, sharia ka, to main ye padh kar information haasil kar sakti hu. जैसे एक कंप्यूटर है, यू नो, उसके उसमें उसकी मेमोरी में सब डाल दिया गया कि ये डूज हैं, ये डोंट्स हैं, पूरा कुरान जो है हिफ्ज कर लिया गया उसकी मेमोरी में है, यू नो, बटन दबाते ही जो है कुरान मुझसे, कंप्यूटर मुझसे अच्छा कुरान जो है वो पढ़ता है, राइट, विदाउट एनी मिस्टेक। मैं तो मिस्टेक भी करती हूँ, मैं तो भूल भी जाती हूँ, लेकिन ये जो एप्लीकेशन है कि इस डूज एंड डोंट्स में क्या एक्सेप्शंस हैं और उन एक्सेप्शंस को कब बरोए कार लाया जा सकता है, वो जो है विल कम ओनली विथ हिक्मा। और हिक्मा का एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स कुरान करीम तो है ही है, लाइक दे नॉट टॉकिंग अबाउट दैट, वो तो एक प्राइमरी सोर्स है ही है, लेकिन हिक्मा जो है यही वजह है कि हदीसों को और सुन्ना को जो है अल हिक्मा कहा गया है। Why is it that? Because हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में देखते हैं कि चार लोगों ने एक सवाल पूछा आपसे सल्लम से, किसी एक ने पूछा सबसे बेहतरीन जिक्र क्या है, दूसरे ने भी वही सवाल पूछा कि सबसे अफजल अमल क्या है, सबसे बेहतरीन अमल क्या है, क्वेश्चन एक ही है,
चार अलग अलग लोगों ने पूछा है और चारों का आपसे सलाम ने एक डिफरेंट आंसर दिया है। क्यों डिफरेंट आंसर है? क्वेश्चन तो सेम है ना, कुरान करीम तो सेम है, उसमें तो कोई चेंजेस नहीं है, तो जो अफजल अमल है वो तो सेम ही रहेगा, राइट। लेकिन आपसे सलाम ने चारों को मुख्तलिफ आंसर दिए हैं, उनकी इस्तेदाद, उनकी सलाहियतों को मद्देनजर रखते हुए कि उनके लिए क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, उनके लिए क्या पॉसिबल है, उनके हालात में रहकर क्या करना ज्यादा यू नो डूएबल है उनके लिए, तो ये आता है। और ये इसीलिए आपसे सलम की हदीसों को और सुन्नत को जो है अल हिकमा से ताबीर किया गया है कि आपसे सलम का पूरा उसवा दरअसल हमें ये सिखाता है कि रूल्स में एक्सेप्शंस कब जो है वो बरोएकार लाए जाते हैं, रूल्स में एक्सेप्शंस जो है उन्हें कब इस्तेमाल किया जाता है। क्योंकि अगर हम इसको बिल्कुल इस तरह से डूज और डोंट्स को बिल्कुल एक स्ट्रेट जैकेटेड कर लेंगे कि इसमें जरा भी कोई लचक नहीं, बस बोला है ऐसे करो तो करो, सो दिस वुड बी सो मच अगेंस्ट द स्पिरिट ऑफ द वेरी जिसे हम कहेंगे जो रूह है दीन की, जो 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 बेसिक अंडरस्टैंडिंग है दीन की। जैसे दो लोगों में जो है अनबन हो गई है, एक जो ए है उसने आपको बी के बारे में आके कुछ बताया है और बुरा बुरा बताया, अब बी ने आपसे इस्तफसार किया और आप जाए बोले हाँ हाँ मैं तो भाई सच्ची बोलती हूँ, मैं तो सच्ची बोलूंगी, और आप कहें कि हाँ भाई ए तो तुम्हारे बारे में ये बुरा बुरा बोल रहा था, तो आपको क्या लगता है इस सच पे आपको अल्लाह ताला आपकी बहुत हमारी तहसीन करेंगे, अल्लाह ताला हमें जो है बहुत ज्यादा इनामात से नवाजेंगे कि भाई आपने बड़ा अच्छा काम किया है? नहीं, इस सच पे तो जो है बहुत ज्यादा पिटाई होगी अल्लाह के यहाँ, तो उस वक्त तो उसको बोलना भी नहीं, और मुमकिन हो तो कुछ अच्छी बात बोल दें, राइट। जो हो सकता है बाज़ औक़ात उस शख्स ने नहीं बोली हो आपको, लेकिन इसलिए कि इनके बीच में सुलह हो जाए, तो यही ये हमने सीरत से सीखा, राइट। ये हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे से सीखा। सो एक बहुत अहम नुक्ता है हमारे दीन का कि हमारा दीन जो है सिर्फ एक लिस्ट ऑफ डूज एंड डोंट्स नहीं देता हमें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हमारे अंदर वो बसीरत पैदा करना चाहती है जब हम इस एक्सेप्शन को जो है वो बरोए कार ला सकें। एंड आई फील दिस इज सच अ सेवियर, ये जो है इंसानों की पूरी पूरी कम्युनिटीज को, इंसानों की पूरी पूरी जिसे हम कह रहे हैं कि आज से 7 सेंचुरी अरेबिया जो था और आज इस 21वीं 22वीं सदी में जो हम जी रहे हैं, तो एक बिल्कुल मुख्तलिफ जिंदगी में हम जी रहे हैं। और अगर हमारे दीन में इतनी लचक, हमारे दीन में इतनी गुंजाइश नहीं होती, तो मुमकिन ही नहीं था कि यू नो ये एक आफाकी और एक यूनिवर्सल दीन के तौर पर जो है ये पूरी दुनिया पर गालिब होता। And the very fact कि ये दीन जो है आखिर तक दुनिया के लिए उतना ही एप्लीकेबल होगा, वो इसी वजह से है कि वो हिकमत है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवा में और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में हमें मिलती है। बट आई नो देर इज अ वेरी थिन लाइन, यू नो अब ये हिकमत में भी बहुत सारे अलग अलग पहलू हो सकते हैं, बट वेन वी आर स्टडिंग सीरा लेट्स स्टिक टू दैट, ठीक। अब हम इसके बाद देखते हैं कि जंगे बदर के बाद जो है फौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा और अली रज़ियल्लाहु अन्हु का जो है निकाह किया। अब नेक्स्ट ईयर आफ्टर अ फ्यू मंथ्स अल्हम्दुलिल्लाह रमजान ही में हजरत अली जो है वो पैदा हुए हैं और बहुत खुशी मनाई गई, सॉरी हजरत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु, हजरत अली और हजरत फातिमा के घर हजरत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु जो है वो उनकी पैदाइश हुई है, सॉरी। और डेफिनेटली वो एक बहुत खुशी का जो है वो माहौल है, और हम हर जगह पढ़ते हैं यू नो आपसे सल्लम की जो मोहब्बत है हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा के लिए, और फैमिली में एक न्यू बॉर्न हम सब जानते हैं कि वो कैसे पूरे फैमिली की जो डायनामिक्स है उसको चेंज करके रख देता है यू नो अ बेबी, और फिर जाहिर सी बात है वो तो हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा के लख्त जिगर यू नो जो खातून जन्नत जो यू नो द फर्स्ट लेडी इन जन्ना जो है उनके जो लख्त जिगर हैं, तो उस माँ की गोद में जो जो पलने वाले हों यू नो दैट वाज एक्सट्रीमली जुबिलियंट जिसे कहा जाएगा, एक खुशी की लहर है जो दौड़ी है,
एंड आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है बहुत ज्यादा पुरमसरत हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें पूरी सारी डिटेल्स जो है फिर हमें मिलती है कि किस तरह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ये जो पूरा कॉन्ट्रास्ट है ये इतना अमेजिंग लगता है कि एक तरफ जो है दुश्मन आपकी जान को पड़ा हुआ है, दूसरी तरफ मदीना के अंदर ही इतने दुश्मन हैं, इतने मुनाफिकीन हैं जो इतने स्वीट टॉकर्स हैं, जो आपके सामने भी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं बट आपको बैकस्टैब करना चाहते हैं, और उन सब के बावजूद आप अपनी सेनिटी को बरकरार रखे हुए हैं। आप जो है हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस्वा जब हम देखते हैं कि उन सब के बावजूद जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तामीर कर रहे हैं एक सोसाइटी की, एक माशरे की जो बिल्कुल आयन इस्लाम के प्रिंसिपल्स पर कायम है, जिसमें लोगों को पता है यू नो कि ये रूल है और ये रूल का एक्सेप्शन है, जिसमें लोग जानते हैं यू नो कि कहाँ रूल ही एप्लीकेबल है और कहाँ एक्सेप्शन को के पर, आ, पर, पर अमल करना जो है वो रूल्स पर एप्लीकेबल आई मीन रूल पर पर अमल करने से ज्यादा जो है वो मुस्तहसिन है या उसको ज्यादा जो है अहम माना गया है इस पर्टिकुलर सिचुएशन में। तो ये सारी जो अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई है ये क्यों हुई है? ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ट्रेनिंग से, ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जीरे तरबियत रहने से जो है वो हासिल हो रही है। और फिर घर में जो है अभी ये पूरी फैमिलीज हैं, और हजरत हसन रदिल्लाहु अन्हु जो है उनकी पैदाइश इससे पहले हजरत हफ्सा का निकाह हुआ है, या ये सारी चीजें हम हजरत हफ्सा का निकाह हमने लास्ट ईयर भी देखा था। अब एक और जो है जंगे ओहद का एक जो बहुत इम्पोर्टेंट ट्रिगर है, जंगे ओहद का एक ट्रिगर तो जंगे बदर था। जंगे बदर की जो शिकस्त थी वो एक बहुत ही बिटर रियलिटी के तौर पर कुरैश के साथ थी, और कुरैश जो है अपनी साख को और अपनी अपनी जो उनकी जो एक हैसियत है, अपनी इज्जत या अपने ईगो की खातिर जो है उनके लिए बहुत जरूरी था कि वो मुसलमानों पर दोबारा से चढ़कर हमला करते, लेकिन वो किसी मौके की भी तलाश में थे। और यानी हर चीज के लिए एक सबब होता है ना, जाहिरी दुनिया में भी एक सबब बहरहाल होता है। तो अगर हम ये गिनवाना चाहें कि वो क्या असबाब थे व्हिच फाइनली लेड यू नो फॉर द बैटल ऑफ उहद, तो एक तो जंगे बदर है ही है इन द बैकग्राउंड, लेकिन एक इमेज हम जो देख रहे हैं अभी मैंने आपको बताया कि किस तरह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उनकी पूरी समर ट्रेड थी वो पूरी तरह से खत्म हो गई थी, लिटरली वो जो पूरा कोस्टल एरिया से वो लोग ट्रैवल करके सीरिया पहुंचते थे वो खत्म हो गई थी। और मक्कींस के लिए, मक्का वालों के लिए, कुरैश के लिए खासतौर पर उनकी सारी इमारत, उनकी पूरी सियादत, उनका सारा पैसा जिसके बलबूते पर वो इतना अकड़ते थे और जिसके बलबूते पर जो है वो इतना जो है उनके अंदर तकब्बुर आया हुआ था, यानी उस पर एक जर्ब लग रही थी ना। अगर वो उनका वो पैसा, उनकी वो दौलत, उनकी वो छिन जाए तो उनकी बहुत सारी जो है चीजें बिल्कुल बिल्कुल फॉल फ्लैट ऑन द ग्राउंड। तो वो जो मक्का और काबा को भी जो है दूसरों को अपने बुत रखने देते थे, तो वो कोई ऐसा नहीं था कि उनकी बुतों से बहुत ज्यादा जो है जज्बाती लगाव था और बहुत ज्यादा उनका ईमानी लगाव था। उसमें एक बहुत बड़ा एलिमेंट उनकी इकोनॉमी थी, वो ये थी कि वो नहीं चाहते थे कि यू नो हम दूसरों को नाराज करें। उन्हें लगता था कि ये सारे लोग जब हमारे पास आते हैं तो हम ऑटोमेटिकली दिस गिव्स अस अ हायर पोजीशन, और वो जो इज्जत हरम के खादिम होने की वजह से उन्हें हासिल थी और हुज्जाज की खिदमत करने की वजह से जो उन्हें एक साख और एक रुतबा मिला हुआ था, दैट हैड हेल्प्ड देम ग्रेटली इन एस्टैब्लिशिंग द रूट्स, द कैरावन रूट्स। कि बाकी दूसरे लोगों को तो बहुत हैवी टैक्सेस भरने पड़ते थे, लेकिन कुरैश का काफिला जो था वो बेखतर चला जाता था, इसलिए कि ये खादिम थे ना, ये हज और उमरा की पे आने वाले जायरीन की जो खिदमतें किया करते थे। डेफिनेटली दे वर नॉट लाइक हाउ in today's time you know jab aap hajj aur umrah karne jate hain to you pay such hefty prices you know in staying in hotels ya har cheez jo hai wo mehngi ho jati hai. In fact quraish wale jo mehman nawazi kiya karte the, you didn't have to us tarah se jaise so like I'm not criticizing because it's not possible to host you know
for a community of 1,000 people to host lakhs of people, which is not financially also, you know, possible. तो मैं उस dynamics की बात नहीं कर रही हूँ, बस मैं बता रही हूँ कि उसकी वजह से उन्हें बहुत ज्यादा एक अपर हैंड हासिल था. तो वो नहीं चाहते थे कि तौहीद की बात करके इन सारे बुतों को हटाकर सिर्फ एक अल्लाह की परस्तिश की बात की जाएगी. तो वो सारे लोग जो अब खिंचे खिंचे आते हैं, वो इसीलिए तो आते हैं क्योंकि हमने उनका बुत रखा हुआ है, क्योंकि हमने जो है, क्योंकि उन्हें पता है कि हमारा बुत भी है, इसलिए वो आते हैं. तो उनका एक बहुत बड़ा इश्यू जो था वो उनकी इकोनॉमी थी. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको वहीं ज़र्ब लगाई जहाँ पे उन्हें सबसे ज्यादा जो है तकलीफ पहुंच सकती थी. और यही हुआ जब ये समर कैंप सॉरी समर ट्रेवल्स और कैरवन जो है उस रूट को आप सल्लम ने खत्म कर दिया. तो ये जो ईस्टर्न रूट था जो मैंने बताया, जो इराक कूफा की तरफ जाता है, यू नो, और जो हवाजीन और फिर इन्होंने गतफान वालों से जो दोस्तियां बढ़ाई हैं, तो यहाँ पर जो है वेल्स, जो पानी के कुएं थे, वो बहुत दूरी दूरी पर थे. अब जितना बड़ा कारवान होगा उतनी ज्यादा आपको हॉल्ट्स लेने पड़ेंगे ना, क्योंकि पानी की जरूरत होगी. और तो ये मुश्किल जो है रास्ता होता था. ये जो है बहुत ज्यादा सहूलत नहीं थी. तो आपका रास्ता भी लंबा हो जाता था और सफर भी मुश्किल हो जाता था. फिर ऐसा हुआ कि एक बहुत बड़ा कारवां जो है सुफियान, अबू सुफियान जो है लेके निकला है, बट दिस इज नॉट दैट सुफियान, यू नो, इनफैक्ट इट इज सफवान बिन अब्दुल्ला, नॉट सुफियान, सफियान अब्दुल्ला. ही इज ऑल्सो, यू नो, अ मक्कन, बट ही इज very much against Nabi Akram sallallahu alaihi wasallam. अब ये जो है एक रिच कारवान जो है लेकर निकला है. ओके, इट्स नॉट, सॉरी, व्हाट्स हैपनिंग, सफवान बिन उमैया. अब ये अबू सुफियान जो है who is emerging, you know, after the death of Abu Jahl and Umayya, the big leaders in Jang-e Badr, अबू सुफियान जो है वो एक बड़े लीडर के तौर पर जो उभर कर आ रहा है. तो इसका एक बहुत बड़ा, जिसे हम कहेंगे राइवल तो नहीं था वो, लेकिन उसका एक कॉम्पिटिटर, यानी अबू सुफियान के सामने अगर कुछ ऐसे लोग थे, यू नो, जो जो उसको मुकाबला दे सकते थे लीडरशिप के लिए कुरैश की, तो उसमें से एक नाम था सफवान बिन उमैया. तो सफवान बिन उमैया की ज़ेर क़यादत जो है एक बहुत बड़ा कारवान जो है वो निकला, जिसके पास जो है सिल्वर ब्रिक्स और सिल्वर जो है कुछ, यानी बहुत रिच कारवान था, यानी छोटा मोटा नहीं था, बड़ा ट्रूप जो है वो जा रहा था. अब इसकी खबर जो है, और ये लोग इराक की जानिब जा रहे हैं, बिकॉज इराक ही का रास्ता बचा था ना. वी जस्ट सॉ इन दैट मैप, आप लोगों ने देखा ना कि इराक ही पहुंच सकते थे, कोस्टल रूट सीरिया जाने का तो पूरा रास्ता ही आपसे ने बंद करवा दिया था. सो वो कुछ ना कुछ एक्टिविटी करना तो इनके लिए जरूरी था ना. अगर ये समय में ये सीरा नहीं जा सकते थे और ये कारवां नहीं लेके जाते, तो एक बहुत, यानी जो उनकी 6 मंथ की जो पूरा एक बिजनेस है वो पूरा ठप हो जाता है ना. तो हम लोगों ने कहा कि चलिए ठीक है, ये रास्ता बंद हो गया है, चलो लेट्स सीक द एरिया नियर इराक. और एक बहुत बड़ा कारवां लेके निकला और इसमें बहुत पैसा लगाया लोगों ने. इसकी न्यूज जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल हो गई. ज़ैद बिन हारिस, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको जो है इनकी क़यादत में एक ग्रुप भेजा कि जाएं, और ज़ैद बिन हारिस जो है तकरीबन 100 जो घोड़े हैं, तो एक अच्छी खासी तादाद है ना, इनके साथ जो है इन्हें रवाना किया. कि आप सल्लम को जब ये खबर मिली कि ये कारवान आ रहा है, अब सोचिए ईस्टर्न रूट था, वेस्टर्न रूट पूरी तरह खत्म हो चुका है, अब अल्लाह अल्लाह करके इस रूट पे निकले हैं, अब इस पर भी आप सल्लम ने जो पूरी तरह से इनको खत्म करने की ठान ली. अब एक जगह है जिसका नाम है करादा, यहाँ पर जो है इन लोगों ने इस कारवान को जो है वो जा लिया. ये एम्बुश, ये जो मुठभेड़ हुई, ये कुरैश के लिए बहुत ही डिजास्टर साबित हुई और इनको भागना पड़ा जान बचा कर. अब जब वो जान बचा कर भागे हैं, तो जो इतना रिच कैरवन जो था, ये सारी दौलत जो है वो मुसलमानों के हाथ जो है वो लग गई. अब आप अंदाजा करें कि कितना तिलमिलाए होंगे कुरैश,
कितनी उनके अंदर जो है वो खून की घूंट या खून खोलना जो हम बोलते हैं ना, खून खोल रहा होगा उनका उस वक्त. एंड दैट वाज द टाइम दैट दे डिसाइडेड के इनफ इज इनफ, ये तो हमारी पूरी कॉमर्स की जो है वो पूरा के पूरा उसे तिलपट करके रख देंगे. एंड नाउ इफ यू डोंट स्टैंड अप वी आर गोइंग टू हैव यू नो वेरी वेरी हैवी लॉस. तो तब जो है वो ये डिसीजन लेते हैं कि नहीं, अब जो है इनको चेक करना ही पड़ेगा. और इस तरह से जो है कुरैश एक फौज मस्टर करता है जिसमें वो बहुत सारे अलायंस जो इनके अलाइज हैं उनको भी शरीक करता है और कहता है कि यसरिब और मुसलमानों को जो है इस थ्रेट को हमें किसी ना किसी तरह से इनका सामना करना होगा, वरना जो है हमारे लिए जिंदगी बहुत मुश्किल हो जाएगी. तो ये जो करदा की जंग मुठभेड़ हुई, दैट वाज जिसे बोलते हैं दैट वाज अ टिपिंग पॉइंट फॉर द बैटल ऑफ उहद. अब इंशाल्लाह ताला बैटल ऑफ उहद की तैयारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह से फरमाई, द मार्च टू उहद जो है ये पूरी डिटेल्स जो है सीरत की किताबों में महफूज हैं, और फिर एक्चुअल बैटल क्या हुआ, तो ये सब जो है इंशाल्लाह ताला हम अपने अगले लेक्चर में जो है कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे. अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे को, आप सल्लम की सुन्नतों को जो है उसका इत्तबा करने वाला बनाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की मोहब्बत हमारे दिलों में जागृजी कर दे, और अल्लाह ताला हमें वो हिकमत जो है वो अता करे जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन का खासा है. आमीन सुमामीन. वाखर दावान अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. जज़ाकल्लाहु शुक्रान.